हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स आज सिंपली हम प्लेन का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो सबसे पहले चलिए इसके बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सिंपली इसमें हमें एक चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगा और बाकी सभी प्लेन का पार्ट्स। तो फ्रेंड्स सबसे पहले प्लेन को असेंबल करते हैं।